नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका पेट हेल्थ केयर इंडिया चैनल में। आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं एक ऐसे डॉग शैम्पू का जो खास तौर पर कोट टाइप के लिए बनाया गया है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं प्रो कोट डॉग शैम्पू की। आइए जानते हैं इसकी इंग्रेडिएंट, इस्तेमाल करने का तरीका और क्या ये वाकई में आपकी पेट की स्किन के लिए फायदेमंद होता है। प्रो कोट एक नया इम्प्रूव्ड शैम्पू है जो कि न सिर्फ आपके डॉग की स्किन को साफ रखता है बल्कि उसकी कोट को शाइनी, सॉफ्ट और फ्रेशनेस भी देता है। यह हर कोट टाइप जैसे शॉर्ट हो, मीडियम हो या लॉन्ग हो के लिए उपयुक्त होता है। इसमें ऑल नेचुरल इंग्रेडिएंट है और सभी सेफ है। इसमें विटामिन ई की गुडनेस है। अगर हम इसमें बात करें तो इसमें नीम, कोकोनट ऑयल, एलोवेरा एक्सट्रैक्ट, विटामिन ई, एवोकाडो ऑयल, लेमन ग्रास ऑयल पाया जाता है। इसका बेस पूरी तरह से ओएसआई पर आधारित होता है, यानी ये स्किन फ्रेंडली भी होता है। अब हम जानते हैं प्रो कोट को यूज़ करने का तरीका। सबसे पहले अपने डॉग के शरीर को हल्के गुनगुने पानी से भिगो लें। शैम्पू को कोट पर लगाएं और 5 से 10 मिनट तक हल्के हाथों से मालिश करें। अच्छे से पानी से धो लें। उसके बाद टॉवल से सुखाएं। अगर आप चाहें तो उसे ड्रायर से भी सुखा सकते हैं। यह शैम्पू सभी नस्लों और सभी उम्र के डॉग्स के लिए सुरक्षित होता है। अगर हम प्रो कोट शैम्पू की एमआरपी की बात करें तो यह 290 की है और इसकी जो वैलिडिटी आती है वह 36 मंथ की आती है। यह शैम्पू मेडिकेटेड होने के बाद भी जेंटल है और कोट को सॉफ्ट और हेल्दी बनाता है। स्किन एलर्जी और ड्राइनेस में भी यह राहत देता है। यह नेचुरल ऑयल के कारण कोट की कंडीशनिंग में भी इससे मदद मिलती है।